नमस्कार, प्रणाम। आज आपके बीच आपका मित्र शुभम बरवाला आपके लिए साइकोफिजियोलॉजी ऑफ योगा की दूसरी वीडियो लेकर के आए हैं कपालभाति के बारे में। आज हम कपालभाति की शुरुआत करें। कपालभाति से क्या क्या लाभ होते हैं, क्या क्या इसके पीछे साइकोफिजियोलॉजी है और क्या इससे फायदे आपको मिलेंगे, क्या परिणाम मिलेंगे इसको करने से और क्या क्या सावधानियां हैं इसके बीच में। तो आज हम शुरुआत करते हैं कपालभाति के बारे में। इससे पहले हम जानते हैं कि षटकर्मों के बारे में। षटकर्मों में के अंतर्गत ही कपालभाति आती है। षटकर्म अर्थात कर्म, कर्म अर्थात क्रियाएं। क्रिया का हम क्री धातु से बना है क्रिया शब्द, और जिसका अर्थ होता है एक्शन, कोई क्रिया करना। तो षटकर्मों का जो मुख्य लाभ है वो लाभ है कि हमारे शरीर में से टॉक्सिन्स को लूज करता है। टॉक्सिन्स को लूज करता है अर्थात जो वेस्ट पार्टिकल्स है, टॉक्सिन कौन कौन से हमारी बॉडी में, यूरिया है, यूरिक एसिड है, कार्बन डाइऑक्साइड है, जितने भी वेस्ट पार्टिकल्स है, स्टूल है हमारी बॉडी में, तो इन वेस्ट पार्टिकल को दूर करने का काम जो करता है हमारे षटकर्म करते हैं। साथ में शरीर में जो अंग है, हमारे ऑर्गन्स हैं, उनकी क्रियाशीलता को बढ़ाता है, अर्थात वो प्रॉपरली कार्य करना शुरू कर देती हैं। और आयुर्वेद के अनुसार जो हमारे त्रिदोष होते हैं, उन दोषों को दूर करने में भी हमारे षटकर्म बहुत ही लाभकारी होता है। अब षटकर्मों का वर्णन कहाँ कहाँ पर किया गया है? षटकर्मों का वर्णन हमारे हठ योग के जो ग्रंथ है, शिव संहिता है, हठ प्रदीपिका है और हठ रत्नावली है, घेरण संहिता है, इन सब में इनका वर्णन किया गया है। लेकिन शिव संहिता में थोड़ा सा कम वर्णन किया गया, शोधन के बारे में वर्णन किया गया, लेकिन षटकर्म का प्रॉपरली वर्णन नहीं किया गया है। अब जानते हैं षटकर्म कौन कौन से हैं। हम अपनी बॉडी के अनुसार षटकर्म को जानेंगे, किसी क्रम में नहीं जानेंगे। सबसे पहले जो कपालभाति होती है, कपालभाति हमारे ब्रेन के लिए कार्य करती है। उसके बाद आती है तराटक, तराटक अर्थात हमारे आंखों के लिए कार्य करेगी। उसके बाद आती है नेति, नेति आपके नोज के लिए, नोज कैविटी के लिए, आपके नाक में, नाक से संबंधित जितनी भी दिक्कत है उसके लिए कार्य करेगी। उसके बाद आती है धोती, धोती आपके मुंह से लेकर के गैस्ट्रिक की जितनी प्रॉब्लम है उनको दूर करने में काम करेगी। आपकी जो फूड पाइप है उसकी सफाई करेगी। इसके बाद जो हमारी आती है नौली क्रिया, नौली क्रिया आपके जठर के लिए, आपके पेट के लिए, एब्डोमेन के लिए बहुत ही कारगर सिद्ध होती है। ये हमारे षटकर्म के अंतर्गत आती है। और अंत में जो आती है वो आती है हमारी बस्ती, बस्ती अर्थात आपके आंतों के लिए। तो ये 6 प्रकार के षटकर्म होते हैं जो आपकी पूरी बॉडी की क्लीनिंग करते हैं, आपके जितने भी दोष हैं उनको दूर करने में बहुत ही सहायता करते हैं। अब जानते हैं कि इनके कितने कितने प्रकार हैं षटकर्म के। तो शुरुआत करते हैं हम सबसे पहले धोती से। धोती घेरण संहिता के अनुसार 4 प्रकार की धोती होती है। अंतः धोती, दंत धोती, हृदय धोती और मूल शोधन। जबकि हठ प्रदीपिका के अनुसार सिर्फ एक प्रकार की धोती होती है, वस्त्र धोती। इसके बाद आती है हमारी धोती के बाद आती है बस्ती। बस्ती 2 प्रकार की होती है, एक जल बस्ती होती है, एक स्थल बस्ती होती है। नेति, नेति वैसे मुख्यतः अलग अलग ग्रंथों में एक ही प्रकार की दी गई है, सूत्र नेति। लेकिन हम आज के समय में जो कर रहे हैं, हम जल नेति भी कर रहे हैं, रबड़ नेति कर रहे हैं, सूत्र नेति कर रहे हैं, दुग्ध की नेति कर रहे हैं, दुग्ध नेति कर रहे हैं, घृत नेति कर रहे हैं, तेल नेति कर रहे हैं। तो अलग अलग प्रकार की नेतियां होती हैं। अब बात आती है तराटक की। तराटक के बारे में हम जानते हैं, तराटक 2 प्रकार का होता है, एक बहि तराटक और एक अंत तराटक। और हमारी जो आगे नौली, नौली क्रिया है उसके 4 प्रकार होते हैं। वाम नौली अर्थात बाईं तरफ पेट को लेकर के जाते हैं। दक्षिण नौली पेट को दाईं तरफ लेकर के जाते हैं सिकोड़ करके। मध्यम नौली पेट को बीच में सिकोड़ के रखते हैं। और भ्रमर नौली मतलब दोनों पार्श्वों में घुमा करके रखते हैं, उसको भ्रमर नौली कहते हैं। अब अंत में जो बात आती है हमारी, जो आज का मुख्य टॉपिक है, वो है हमारा कपालभाति। कपालभाति 3 तरह की होती है, वातक्रम, व्युत्क्रम और शीतक्रम। वातक्रम कपालभाति में हम, हमारा जो इनहेलेशन रहता है, श्वास लेना होता है, वो इनएक्टिव होता है, और जो श्वास छोड़ना होता है, एक्सहेलेशन होता है, वो आपका एक्टिव रहता है। मतलब आप झटके के साथ श्वास को बाहर छोड़ते हैं और श्वास अपने आप अंदर आता है। तो ये आपका वातक्रम होता है। इसके बाद अगला जो भेद है कपालभाति का, वो आता है व्युत्क्रम। व्युत्क्रम कपालभाति में आप श्वास नाक से लेते हैं और मुंह से श्वास को छोड़ देते हैं। तो उसमें जितनी भी कार्बन डाइऑक्साइड है बॉडी की, वो बाहर आनी शुरू हो जाती है। आप इसे पानी से भी कर सकते हैं और जल से भी कर सकते हैं और हवा से भी कर सकते हैं, एयर से भी। तो व्युत्क्रम कपालभाति आपके शरीर के अंदर जितनी भी कार्बन डाइऑक्साइड है उसको बाहर निकालती है। इसके बाद जो अंतिम भाग है वो है शीतक्रम कपालभाति। शीतक्रम कपालभाति हमारे शरीर में, मतलब उसमें क्या रहता है कि आप मुंह से आप श्वास लेते हैं और नाक से श्वास निकालते हैं, या फिर मुंह से पानी लेते हैं, नाक से पानी निकालते हैं। ये हमारे ब्रेन को टच करती है, क्लीनिंग ऑफ ब्रेन, ब्रेन को क्लीन करती है। साथ में जिसको ज्यादा प्यास लगती है, आप किसी राजस्थान में है मरुस्थल स्थल पर जहां पर आपको पानी उपलब्ध नहीं है,
उस समय आप इस चीज को कीजिए तो आप देखेंगे कि आपकी प्यास बुझ जाएगी, क्योंकि जो रिसेप्टर ओस्मो रिसेप्टर होते हैं हमारे हाइपोथैलेमस में उनको प्रभावित करती है और वो ही हमें भूख प्यास का अनुभव करवाते हैं। तो ये कपालभाति के 3 भेद थे। आज जो मुख्य टॉपिक है वो हम कपालभाति की फिजियोलॉजी के बारे में जानने वाले हैं। तो कपालभाति की फिजियोलॉजी की हम शुरुआत करते हैं। कपाल प्लस भाति, 2 अंगों से हमारा कपालभाति बना है। कपाल का अर्थ आपका माथा या फिर ब्रेन, और भाति का अर्थ चमक। आपके माथे पर चमक लाना यह तो आप सभी ने सुना है, आज कुछ नया बताने वाले हैं आपको। कपाल का अर्थ हम लेते हैं ब्रेन और भाति का अर्थ चमक, अर्थात आपकी ब्रेन की शाइनिंग को बढ़ाने वाला जो है वो आपकी कपालभाति है। अब ब्रेन के 4 लोब्स होते हैं। पहला लोब होता है हमारा फ्रंटल लोब, दूसरा होता है पैरेटियल लोब, तीसरा होता है ओसिपिटल और चौथा होता है टेम्पोरल। जो टेम्पोरल होता है वो हमारे क्या करता है कि जो हम बोलते हैं, जो भी आवाज है उनको सुनने में मदद करता है, आवाज को पहचानने में मदद करता है, ये आवाज इसकी आवाज है। ओसिपिटल का जो कार्य होता है वो हमारी आंखों से देखने का काम को आसान बनाता है, हमारी जो विजुअल कॉर्टेक्स है उसमें काम करता है। जो हमारा पैरेटियल है, पैरेटियल आप जहां पर आपको किसी ने टच किया, आपकी टच को सेंस को महसूस करते भी हमारे को टच हुआ है, वो आपका पैरेटियल है। और जो लास्ट है हमारा जो मुख्य है वो है फ्रंटल लोब। फ्रंटल लोब जो आपका क्या कार्य करता है, आपकी मेमोरी से लेकर के आपकी क्रिएटिविटी, आपकी मोटिवेशन, आपकी सेल्फ अवेयरनेस, तो इस प्रकार ये फ्रंटल लोब बहुत ही कारगर होती है। इससे पहले जो फ्रंटल लोब होती है ये पशुओं में भी पाई जाती है। जो हमारे वैज्ञानिक है इससे पहले ये मानते थे कि जो हमारी ब्रेन में फ्रंटल लोब होती है वो किसी काम की नहीं होती, तो उसमें उस समय इसको रिजेक्ट कर दिया गया था, भी ये हमारे किसी काम की नहीं है, बेकार है। और पशुओं में भी होती है, पशुओं में किसी काम की नहीं होती है। लेकिन एक घटना सुनाना चाहता हूं आपको। जर्मनी में एक इंजीनियर था जो कि अपनी साइट पर काम कर रहा था। तो उस समय काम करते करते ऊपर से एक सरिया उसके सिर पर गिरा जो कि उसके ब्रेन के फ्रंटल लोब के आगे से निकल गया। तो उस समय डॉक्टरों ने सोचा कि फ्रंटल लोब तो हमारे किसी काम की होती ही नहीं है, तो कोई दिक्कत नहीं है, उसका ऑपरेशन कर दिया गया। लेकिन उसके बाद जब उसमें उसके बिहेवियर में चेंज आया, वो बिल्कुल शांत रहता था, आपस में प्रेम प्यार से रहता था, लेकिन गुस्सा करने लग गया, गाली गलौज करने लग गया। तो फिर वैज्ञानिकों ने उस पर शोध करने की सोची, उस पर रिसर्च की गई, तो ये पाया कि ये जो इसके अंदर जो बिहेवियर में चेंज आया है वो सिर्फ उसकी फ्रंटल लोब के कारण ही आया है। और जो हमारी कपालभाति है ये हमारे फ्रंटल लोब को एक्टिवेट करती है, जिससे आपकी सेल्फ अवेयरनेस बढ़ती है, आपकी क्रिएटिविटी बढ़ती है और आप स्वस्थ रहते हैं। तो अब एक छोटी सी एक भ्रांति रहती है कपालभाति के बारे में भी, कपालभाति एक प्राणायाम है या क्रिया है। अलग अलग जो आज के समय जो योग के महानुभाव हैं वो कपालभाति को शोधन क्रिया कहते हैं, ग्रंथों में पढ़ करके शोधन क्रिया कहते हैं। लेकिन कुछ सिद्ध पुरुष हैं, मैंने देखा कि स्वामी रामदेव जी हैं और हैं, कई ऐसे महापुरुष हैं जो कपालभाति को प्राणायाम भी कहते हैं। इसके पीछे क्या कारण है ये मैं आज आपको बताना चाहूंगा कि कपालभाति आपका प्राणायाम की कैटेगरी में ही आता है। शोधन क्रिया बेशक है, उसको ग्रंथों में शोधन क्रिया कहा गया है, लेकिन कपालभाति प्राणायाम की श्रेणी में आता है। क्या होता है कि जब आप कपालभाति करते हैं, आप 30 से 40 स्ट्रोक्स लगाते हैं, लगातार लगाते हैं, 50 स्ट्रोक्स लगाते हैं, तो कुछ समय के बाद आप जब कपालभाति को बंद करते हैं तो आप देखते हैं कि आपका श्वास ना अंदर जा रहा है ना बाहर आ रहा है, वो आपके अंदर एक केवली कुंभक लगता है। और जिस भी क्रिया में कुंभक लगता है वो प्राणायाम की क्रिया ही होती है। अब केवली कुंभक से क्या मतलब है, केवली कुंभक में आपका श्वास ना अंदर होता है ना बाहर होता है, आप श्वास को भूल जाते हैं और केवली कुंभक से ही समाधि की प्राप्ति होती है। आजकल हम देखते हैं 2 तरह के कुंभक होते हैं हमारे। एक होता है सहित कुंभक, जिसमें हम एफर्ट से श्वास लेते हैं, छोड़ते हैं, श्वास को रोकते हैं एफर्ट से, सहित कुंभक में। और केवली कुंभक में बिना एफर्ट के, बिना किसी कोशिश के आपका श्वास अपने आप रुक जाता है, आपको पता ही नहीं होता आपका श्वास अंदर है या बाहर है, वो आपका केवली कुंभक होता है। अब जो हमारे योग का है, योग के अंदर जो अंतिम लक्ष्य है वो समाधि को बताया गया है। तो समाधि के लिए केवली कुंभक का लगना बहुत ही जरूरी होता है। हम शुरुआत करते हैं केवली कुंभक। केवली कुंभक जब अपनी उच्च अवस्था में होता है तो एक ऐसी अवस्था आती है जिसका नाम होता है मनोमनी अवस्था। मनोमनी अवस्था में आपके जितने विचार हैं वो सारे शून्य हो जाते हैं, लेकिन मन आपके पास रहता है। और उसके बाद मनोमनी अवस्था जब आपकी एक्टिव रहती है, उसमें जब मनोमनी अवस्था की उच्च अवस्था होती है वो हमारी उन्मनी अवस्था कहलाती है। उन्मनी अवस्था ही आपकी समाधि की पहली अवस्था होती है। तो आप देख सकते हैं कि कपालभाति से केवली कुंभक लगता है, केवली कुंभक से मनोमनी अवस्था आती है और मनोमनी अवस्था से ही हमें उन्मनी अवस्था अर्थात समाधि की प्राप्ति होती है। अब कई लोगों के मन में विचार चल रहा है ये केवली कुंभक होता कैसे है, इसके पीछे बहुत बड़ी साइंस है जो मैं आज आपको बताने जा रहा हूं। केवली कुंभक कैसे लगता है,
हमारे ब्रेन है, हमारा ब्रेन है, आपने सभी ने पढ़ा है ब्रेन के बारे में। ब्रेन के अंदर दो मुख्य अंग होते हैं, एक होता है हमारा पोन्स, दूसरा होता है मेडुला ओब्लांगेटा। जो हमारे पोन्स है, पोन्स के भी आगे दो अंग होते हैं, एक होता है न्यूमोटैक्सिक और दूसरा होता है एनुस्टिक। जो ये दो अंग होते हैं ये हमारे न्यूरल पॉपुलेशन कहलाते हैं। और जो हमारा जो दूसरा अंग है मेडुला ओब्लांगेटा, उसके भी दो अंग होते हैं। पहले अंग का नाम होता है डोर्सल ग्रुप ऑफ न्यूरॉन्स, इसको हम डीजीएन भी कहते हैं। दूसरा होता है वेंट्रल ग्रुप्स ऑफ न्यूरॉन्स, इसको हम वीजीएन कहते हैं। अब जो मुख्यतः समझने वाली बात है वो ये कि जो हमारी एरोटा होती है, एरोटा और सेरोटिड साइनस होते हैं, इनके अंदर कीमो रिसेप्टर्स होते हैं। कीमो रिसेप्टर का क्या काम रहता है कि हमारी बॉडी में जितनी भी ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रोजन है, हाइड्रोजन है, तो इन सब का पता लगाते हुए कितनी कितनी मात्रा में है। और जो वेगस नर्व और कैरिनियल नर्व्स के द्वारा हमारे ब्रेन को संदेश पहुंचाती है कीमो रिसेप्टर की हमारी बॉडी में ऑक्सीजन बढ़ गई है, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ गई है, तो ये संदेश पहुंचाने का काम करते हैं। अब जो कीमो रिसेप्टर है ये संदेश पहुंचाते हैं, किसको पहुंचाते हैं? ये संदेश पहुंचाते हैं न्यूमोटैक्सिक सेंटर को। न्यूमोटैक्सिक सेंटर आगे इसको डीजीएन के पास पहुंचाता है। भी आपके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ गई है तो आप श्वास लेना शुरू कर दीजिए। इसको हम समझते हैं एक छोटी सी बात से, जब हमारी बॉडी में कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ जाती है तो जो हमारे न्यूरल लिक्विड है ब्रेन में, H2 जिसको कह सकते हैं हम, तो एक रिएक्शन होती है हमारे ब्रेन में, H2O प्लस जो कार्बन डाइऑक्साइड हमारी बॉडी में बढ़ गई है प्लस CO2, H2O प्लस CO2 इज इक्वल टू, जो इसकी रिएक्शन होती है केमिकल रिएक्शन, वो बनती है H2CO3 कार्बोनिक एसिड। ये अनस्टेबल फॉर्म होती है, लेकिन जब कार्बन डाइऑक्साइड और बढ़ जाती है हमारी बॉडी के अंदर तो जो H2CO3 है, H2 टूट जाता है H प्लस प्लस HCO3, ये एक फॉर्म बन जाती है हमारी बॉडी में, हमारे ब्रेन में। तो उस समय जो हमारा न्यूमोटैक्सिक सेंटर है, न्यूमोटैक्सिक सेंटर जो है ना, वो आपको डीजीएन को एक संदेश पहुंचाता है भी हमारी बॉडी में कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ चुकी है, तो आप श्वास लेना शुरू कर दीजिए, श्वास लेना छोड़ना शुरू कर दीजिए, ताकि ऑक्सीजन की मात्रा हमारी बॉडी में बढ़ जाए। तो आप देख रहे हैं जो H प्लस आयन थे जितने ज्यादा बढ़ेंगे उतना ही हमारी बॉडी में कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ जाएगा। और जब हम कपालभाति करते हैं, कपालभाति करने से हमारा फ्रंटल लोब एक्टिवेट होता है, हमारे अंदर ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ती है। जितनी ऑक्सीजन की मात्रा हमारी बॉडी में बढ़ती है और H प्लस आयन जितने कम बनते हैं, तो उस समय हमारा जो न्यूमोटैक्सिक सेंटर है वो एनेस्टिक सेंटर को रिस्पॉन्ड करता है भी हमारी बॉडी में ऑक्सीजन बढ़ गया है, और एनेस्टिक सेंटर आगे डीजीएन को रिस्पॉन्ड करता है भी हमारी बॉडी में ऑक्सीजन बढ़ चुकी है, आप श्वास लेना छोड़ना बंद कर दीजिए। वो श्वास लेना डीजीएन जब भी श्वास लेना छोड़ना बंद करता है तो उस समय हमारी बॉडी में केवली कुंभक होता है। तो इस प्रकार हम समझ सकते हैं कि कपालभाति को करने से हमारी बॉडी में केवली कुंभक लगता है और हमारी आध्यात्मिक लाभ पाने में हमारी कपालभाति बहुत सहायता करता है। अब ये नहीं है कि कपालभाति का एक ही बेनिफिट बताया कि आपको समाधि की प्राप्ति में बहुत सहायक है, आपकी फ्रंटल लोब को एक्टिवेट करता है, आपके अंदर क्रिएटिविटी को, मोटिवेशन को, सेल्फ अवेयरनेस को बढ़ाता है। साथ में दूसरी बात भी है कि आपकी जो कपालभाति आपके पाचन तंत्र से लेकर के आपके जितने भी इंटेस्टाइन सिस्टम है सबको बिल्कुल बढ़िया परफेक्ट बनाता है। और पाचन तंत्र बढ़िया होगा, हमारी फ्रंटल लोब एक्टिवेट होगी, तब जा करके हमारे माथे पर चमक आती है। तो इस प्रकार कह सकते हैं कपालभाति हमारे माथे पर चमक लाता है। इसके बाद हम आने वाले समय में अलग अलग षटकर्म की क्रियाओं के बारे में पढ़ेंगे। और आज का वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।